Hello students, good morning and welcome back to my channel. I hope you all are safe and sound at home. So let's start our today's video और हमारा आज का सब्जेक्ट है इंग्लिश. ओके, हमारा आज का क्या सब्जेक्ट है? इंग्लिश. ठीक है, और आज हमें क्या सीखना है? लेटर एम. लेटर एम. ओके, लेटर एम, कैपिटल एम एंड स्मॉल एम. ओके, कैपिटल एम, स्मॉल एम. ठीक है, लास्ट टाइम हमने सीखा था लेटर एल. ठीक है, लेटर एल के बाद आता है लेटर एम. ठीक है, लेटर एल याद है ना आपको? एला लाइन याद है आपको? एला लाइन, वेरी गुड. और उसके बाद आता है लेटर एम. ओके, लेटर एम, कैपिटल एम, स्मॉल एम, बिग एम, स्मॉल एम. ओके, नाउ ट्रेस इट विद योर फिंगर. अभी जैसे मैंने ट्रेस किया वैसे ट्रेस करें. ट्रेस इट विद योर फिंगर. यस यस यस, वेरी गुड, यू आर सो वंडरफुल. ओके, लेटर एम. एंड व्हाट्स द साउंड ऑफ एम? व्हाट्स द साउंड ऑफ एम? The sound of M is M. The sound of M is M. The sound of M is M. Okay, we repeat it at 5 times. The sound of M is M. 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 Very good. Okay, letter M. And the sound of M is M. The sound of M is M. Okay, M. ये क्या है? What's this? ये क्या है? ये तो बहुत मजे के होते हैं ना. M, mango. M, mango. M, mango. M, mango. ओके, आप खाते हैं ना, बहुत टेस्टी होते हैं ना. एम, मैंगो. एम, मैंगो. ओके, नेक्स्ट हमारे पास क्या है? एम, मैन. एम, मैन. ओके, नेक्स्ट क्या है हमारे पास? एम, मैन. एम, मैन. एम, मैन. एम, मैन. एम, मैन. ओके, ये क्या है? What's this? एम, मशरूम. एम, मशरूम. एम, मशरूम. एम, मशरूम. एम, मशरूम. ओके, एम, मशरूम. ठीक है, okay, letter M, capital M, small m. And the sound of M is M. The sound of M is M. M, mango. M, mango. M, mango. Okay, and next M, man. M, man. M, man. M, man. Okay, next M, mushroom. M, mushroom. M, mushroom. Very good. Okay, तो अब आपकी बारी है. ठीक है, आपने मुझे बताना है. ठीक है, ये क्या है? क्या है ये? What's this? ये क्या है? Very good. M. Okay, M, capital M and small m. Okay, and what's the sound of M? मुझे बताएं, M का साउंड क्या है?
Very good. The sound of M is M. The sound of M is M. Okay, और ये क्या है? ये क्या है बताएं? M. M. Very good. M. Mushroom. M. Mushroom. M. Mushroom. Okay. अब नेक्स्ट ये भी बताइए क्या है? M. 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 Mango. Very good. M. Mango. M. Mango. M. Mango. Very good. नेक्स्ट क्या है? M. ये क्या है? M. M. Man. M. Man. M. Man. Okay. M. Man. Very good. So हमारा आज का लेसन खत्म हो गया है, तो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। तब तक आपने अपना बहुत सारा ख्याल रखना है, मास्क वेयर करना है, हैंड सैनिटाइज़र लाजमी यूज़ करना है, एंड आपने बाहर नहीं जाना, हैंड वॉश करने हैं, ठीक है। और अपना बहुत सारा ख्याल रखना है। घर पर जो मैंने पढ़ाया है उसको प्रैक्टिस ज़रूर करते रहना, ठीक है। आप करते हैं घर पर प्रैक्टिस? वेरी गुड। इसी तरह से आपने घर पर अच्छा प्रैक्टिस करते रहना है और अपना बहुत सारा ख्याल रखना है। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, गॉड ब्लेस यू।